फाइनली गाइस आज हमारे कबूतरों ने अंडे में से बच्चे निकाल दिए। आज सुबह सुबह छत पर आकर मैं अपने कबूतरों को लोफ्ट को खोल देता हूँ और हमारे लोफ्ट के सारे कबूतर भी बाहर आ जाते हैं। और तभी मैं लोफ्ट के अंदर देखता हूँ कि हमारे कबूतरों ने तो अंडे में से बच्चे निकाल दिए और बच्चे देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हो जाता हूँ। और आप देख सकते हो कि हमारे कबूतर के बच्चे कितने ज्यादा छोटे हैं और काफी प्यारे भी हैं। और ये कबूतर के बच्चे हमारे इन दोनों कबूतरों के हैं। और इन दोनों कबूतरों के अलावा आज हमारे इन दोनों कबूतरों ने भी एक अंडा रख दिया। और सारे कबूतरों के बाहर आने के बाद मैं फटाफट जाता हूँ और अपने कबूतरों के लिए गेहूँ लेकर आ जाता हूँ और फिर मैं अपने कबूतरों के लिए गेहूं डाल देता हूँ और हमारे सारे कबूतर गेहूं खाने लग जाते हैं। और अपने सारे कबूतरों को गेहूं खिलाने के